सुबह की हल्की धूप पर्दों से झांक रही थी। नींद और सपनों के बीच कहीं ये एहसास था कि आज का दिन कुछ नया लिखेगा हमारी कहानी में। होटल से निकले तो हवा ने जैसे स्वागत किया। चेहरे पर धूप, आंखों में चमक और दिल में वही पुरानी मुस्कान। स्कूटी स्टार्ट की और सफर शुरू हुआ। तो भाई गोवा तो हम आ गए हैं, घूमा नहीं, हम घूमने का स्टार्ट किया है। वो कल 2 किलोमीटर आगे चल के घूमा तो था। डोसा खाना था, डोसा। मिला ही नहीं कहीं। मछलियाँ बना रहे सब, हमने खुद ही खाना बना लिया। ये अपना खाना, राशन पानी खरीदा। यहाँ पे सुबह के टाइम मार्केट बंद रहती है, बिल्कुल बंद। 6 बजे 7 बजे यहाँ ऐसा हो जाता है जैसे दिन हो गया हो। यहाँ रात दिन है, दिन रात है। दिन में सब सोते हैं यहाँ, इसलिए खाने पीने का दिन में कुछ ही नहीं मिलता है यहाँ। गोवा की सड़कों पर हवा का हर झोंका जैसे कह रहा था, चलो आज कुछ यादगार बनाते हैं। रास्ते के दोनों ओर रंग बिरंगे घर, कहीं नारियल के पेड़, कहीं चर्च की घंटियां, और हर मोड़ पर कुछ नया दिखता। कभी बच्चों की हंसी, कभी किसी ढाबे से आती फिल्टर कॉफी की खुशबू। थोड़ी देर बाद पेट्रोल पंप पर रुके। एक बुजुर्ग मुस्कुरा कर बोले, वेयर टू? हमने कहा, बागा बीच। वो हंसकर बोले, परफेक्ट डे फॉर द सी। और सच में वो दिन लहरों के नाम था। तो भाई देखो, हम आ गए हैं बागा बीच। क्या कह रहे हैं? नहीं भाई, नहीं चाहिए। बागा बीच पहुंचे तो रेत ने पैरों को छुआ, लहरों ने स्वागत किया और सूरज जैसे मुस्कुरा उठा। भीड़ थी पर शोर नहीं, बस लहरों की ताल और हमारे दिलों की धड़कन एक हो चली थी। छै चप छै छपा के छै, पानियों पे छींटे उड़ाती हुई लड़की। छै छप छै छपा के छै, पानियों पे छींटे उड़ाती हुई लड़की। देखी है हमने आती हुई लहरों पे जाती हुई लड़की है। छप छै छपा के छै, कभी कभी बातें तेरी अच्छी लगती है। छै छप छै छपा के छै। में बड़ा मजा आ रहा है यहाँ पे गोवा में आके, गोवा वाले बीच पे, बागा बीच के। पैर के अंदर घुस जाएगा। क्या तो मेरे के अंदर
फिर वो पल आया जब हमने समंदर के बीच जाने की ठानी, लाइफ जैकेट पहनी, नाव पर कदम रखा। चारों तरफ बस पानी था, नीला और गहरा। नाव लहरों पर झूल रही थी और हवा बालों से खेलती हुई कानों में कुछ कह रही थी, जैसे समंदर की कोई पुरानी कहानी सुना रही हो। हर बार जब नाव लहर से टकराती, पानी की ठंडी बूंदें चेहरे पर गिरती और वो नमकीन छपकियां जिंदगी के हर थके लम्हे को धो देती। दूर तक ना कोई किनारा, ना कोई शोर, बस आसमान और पानी का मिलन, जैसे दो आत्माएं एक लय में हो। हम दोनों चुप थे, पर उस खामोशी में कितनी बातें थीं, हवा की सरसराहट में, नाव की ताल में और एक दूसरे की आंखों में। सूरज ऊपर था, मगर उसकी रोशनी लहरों पर नाच रही थी, कभी सुनहरी, कभी चांदी सी। हर झिलमिलाहट कह रही थी, देखो ये पल कभी लौट कर नहीं आएगा, इसे जी लो। एक पल को ऐसा लगा जैसे समंदर ने हमें अपने सीने में समा लिया हो। ना कोई डर, ना कोई दूरी, सिर्फ आजादी। वो अनुभव किसी तस्वीर में नहीं समा सकता, क्योंकि वो बस महसूस होता है दिल की गहराई में, जहां लहरों की आवाज अब भी गूंजती है। समंदर ने कुछ कहा नहीं, पर बहुत कुछ समझा गया, और तभी एहसास हुआ जिंदगी भी शायद कुछ ऐसी ही है, थोड़ी अनजान, थोड़ी बेहिसाब, पर जितनी गहरी जाओ उतनी ही खूबसूरत। कुछ लम्हे शब्दों में नहीं समाते, बस उन्हें महसूस किया जाता है। दूर लहरों की आवाज थी और पास बस सुकून। और तभी लगा गोवा बस एक जगह नहीं, वो एहसास है जहां दिल थोड़ा और जिंदा महसूस करता है। शाम ढली तो हम पहुंचे चपोरा फोर्ट, जहां आसमान अपना रंग बदल रहा था, नीले से सुनहरा,
फिर नारंगी और फिर हल्का बैंगनी। हम किले के पीछे बैठे हुए थे। नीचे समंदर, ऊपर डूबता सूरज और बीच में हम। वो पल ऐसा था जैसे वक्त ठहर गया हो, ना कोई शब्द, ना कोई आवाज, सिर्फ हवा, सूरज और हमारी सांसों की लय। सूरज धीरे धीरे समंदर में उतर गया और साथ ही उतर गया हमारे दिन का आखिरी रंग। और तभी लगा गोवा बस एक जगह नहीं, वो एहसास है जहां दिल थोड़ा और जिंदा महसूस करता है।